तो हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए देखिए बच्चा कितने अच्छे से दूध पी रहा है। जब भी दूध पिलाते हैं बच्चों को, उनका सर जो हेड है वो ऐसे देखिए ऊपर को रखना होता है। इस तरीके से लेटा के कभी भी बच्चों को दूध नहीं पिलाते, एस्पिरेट करने के चांस रहते हैं अगर हम लेटा के दूध पिलाएंगे बच्चे को। इसलिए हम हमेशा ऐसी पोजीशन में पिलाते हैं बच्चों को दूध। कभी भी लेटा के बच्चों को दूध नहीं पिलाना चाहिए। बेबी दूध एस्पिरेट कर लेते हैं। देखिए मैंने अब दूध पिला दिया बच्चों को। अब हम दूध पिलाने के बाद बच्चों को अच्छे से ढका दिलवाएंगे। ये देखिए ऐसे बहुत तेज़ तेज़ नहीं मारना है। उस वीडियो में मैंने देखा बहुत तेज़ तेज़ ऐसे थपथपाते हैं, लेकिन हल्के हल्के थपथपाना है, आराम आराम से। बहुत तेज़ से ऐसे ऐसे नहीं मारना है बच्चे को। नीचे से ऊपर की ओर ऐसे ऐसे करते हुए आएंगे। डकार दिलाना बहुत ज़रूरी होता है। जो भी बेबी के एयर गई हुई होती है फीडिंग के टाइम, वो सब निकल जाती है, जिससे बच्चे उल्टी वगैरह नहीं करते या इंडाइजेशन वगैरह नहीं होता। बच्चों को अच्छे से दूध डाइजेस्ट हो जाता है। इसलिए 10 से 15 मिनट हमें ऐसे इस तरीके से डकार दिलानी चाहिए, या कंधे पे लेकर डकार दिलाएं बच्चे को। कभी भी बच्चे को एकदम दूध पिला के एकदम से नहीं लेटाना चाहिए। सबसे ज़्यादा चांस रहते हैं स्प्रेड करने के बच्चे के। उसे पहले अच्छे से डकार दिलाएंगे 10 से 15 मिनट आराम आराम से, उसके बाद ही बच्चे को लेटाएंगे। ये बेबी देखिए बाहर से आया था हमारे पास गवर्नमेंट हॉस्पिटल से, और ये तुरंत क्राई नहीं किया था। एकदम बैग एंड मास वेंटिलेशन के बाद क्राई किया है। ये बाद में हमारे पास आया है ये एडमिट होने। थोड़ा इन्फेक्शन था इसकी रिपोर्ट्स में, और अब बेबी पहले से ठीक है, दूध भी अच्छे से ले रहा है। देखिए कैसे देख रहा है। अब हमने इसको डकार अच्छे से दिला दिए, और अब हम ऐसा करेंगे कि इसको एक तरफ की साइड लेटाएंगे। अगर में भी इस तरफ लेटा देंगे एक साइड। ठीक है, थैंक यू।